पैसा आ जाता है। आप एक पत्थर बता दो जयंत मलैया ने जिसका भूमि पूजन किया हो और वो भवन बन के तैयार ना हुआ, एक बता दो, एक बता दे कोई। कुत्ते जो हैं वो जो पेशाब करते हैं ना, वो कांग्रेस के नेताओं के पत्थरों के ऊपर करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता कभी ऐसा काम नहीं करते। हमने सारे काम किए हैं और करके दिखाए हैं। अब कहोगे अभी ये हुआ, अब 2 तारीख को एस्ट्रोटर्फ है 5.5 करोड़ रुपए का है, उसका भूमि अपने, उसका तो वो बन गया, उसका तो लोकार्पण होना।